नई कार का हमारे जीवन पर बड़ा असर पड़ता है और वो असर इतना ज़्यादा होता है कि हम उसके बारे में कुछ ज़्यादा ही विचार करते हैं, कुछ ज़्यादा ही लोगों से डिस्कस करते हैं, कुछ ज़्यादा ही आगे बढ़कर सोचते हैं। ऐसी चीज़ों को कुछ लोग मिस्टेक, कुछ लोग शक, कुछ लोग वहम कहते हैं। आखिर ऐसी कौन सी वो 3 मिस्टेक्स हैं जो कार खरीदने के बाद हमें करने से बचना चाहिए? आज इसी पर बात करते हैं। मैं हूं आपका होस्ट अमित और आप देख रहे हैं आस्क कार गुरु। वीडियो की शुरुआत में आपसे अपील करना चाहूंगा, जब भी आप इस वीडियो को बंद करना चाहें एक बार लाइक या डिसलाइक करने के बाद ही बंद कीजिएगा। हाँ, मैंने अधिकतर लोगों को देखा है जो हमारे वीडियोस को YouTube पर सर्च करते हैं कार गुरु का लेटेस्ट वीडियो करके, कार गुरु के वीडियो किसी कार का नाम लेके। ऐसे सभी लोगों से अपील है, प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने से कोई नुकसान नहीं होता है, कोई पैसे नहीं लगते हैं, कोई पैसे मुझे नहीं मिलते हैं, मतलब मुझे भी कोई फायदा नहीं होता है, लेकिन आपको एक फायदा जरूर होता है, वो ये इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे कभी मिस नहीं होते। अगर आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन है कि सब्सक्राइब क्यों नहीं करना चाहिए तो प्लीज नीचे कमेंट में लिखना ना भूलिए, हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। चलिए शुरू करता हूं अपना वीडियो। टॉप 3 मिस्टेक की बात आती है तो सबसे बड़ी मिस्टेक कार खरीदने के बाद जो सभी लोग करते हैं वो ये एक्सपर्ट से पूछना शुरू करते हैं कि प्लीज बताइए मेरी कार कैसी है, क्या मैंने कोई गलती तो नहीं कर दी, या मेरी कार में इस चीज को लेकर कोई समस्या तो नहीं। बिल्कुल ये वैसी ही गलती है, ये वैसी ही मिस्टेक है जैसे कि आपने खाना बनाया और सब्जी वगैरह खा ली, अब उसके बाद पूछा कहीं नमक तो ज्यादा नहीं हो गया था, कहीं सब्जी के पीसेस तो बड़े नहीं कट गए थे। जाने दीजिए, अब आप कार परचेज कर चुके हैं, अब जैसी भी है वो आपकी अपनी है। अब आप उसके बारे में विचार करने से कोई चेंज नहीं हो जाएगा, क्योंकि कार जीवन में 1, 2, 3 बार ही परचेज करता है। आदमी रोज नहीं खरीदता मोबाइल की तरह से या सब्जी की तरीके से। इसलिए उस पर जो भी विचार करना है कार खरीदने से पहले करना चाहिए, कार खरीदने के बाद नहीं। कार खरीदने के बाद उसके रिव्यू देखना बंद कीजिए, ये सिर्फ और सिर्फ आपको परेशान करने के अलावा कुछ नहीं करेगा। इसलिए जितनी भी रिसर्च करनी है कार खरीदने से पहले कीजिए, रिश्तेदारों के बजाय एक्सपर्ट से पहले पूछिए। नॉर्मली ये गलतियां होती हैं कि हम पहले रिश्तेदारों से पूछते, खरीदने के बाद एक्सपर्ट के पास जाते हैं। नहीं, अब उनके पास कोई इलाज बचा नहीं, तो पहले उनके पास आइए, उनसे पूछिए, वो हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। ये एक ऐसी गलती है जो आपको बहुत परेशान करती है, तो प्लीज ऐसी गलती से आप भी बचिए और दूसरे लोग अगर कर रहे हैं तो उनको भी सलाह दीजिए। अब आप खरीद चुके हैं, आपकी अपनी है, जैसी भी है बेस्ट यही कार है। चलिए अब बात करते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट पर। वो है सबसे बड़ा पॉइंट जो हम में से अधिकतर कार ऑनर्स नई कार खरीदने के बाद करते हैं। कुछ लोगों के साथ सचमुच परेशानी होती है, लेकिन नॉर्मली किसी प्रोडक्ट के खराब निकलने के, किसी कार के खराब निकलने के चांसेस बहुत कम होते हैं, ये लेस देन 1% होते हैं। लेकिन अधिकतर हमने कार ऑनर्स को देखा है, कार खरीदने के बाद दूसरे दिन सर्विस सेंटर पहुंच जाते हैं, मेरी कार में ये प्रॉब्लम है, बदल दो कार को, मेरी कार का पहिया दाईं तरफ जाता है, बदल दो। अधिकतर परेशानियां सिर्फ और सिर्फ वहम के तौर पर होती है। वजह क्यों? क्योंकि आपको पुरानी कार की आदत पड़ी हुई है। आपकी लाइफस्टाइल मेरी लाइफस्टाइल से अलग है। मैं अलग अलग तरह की कारों को चेक करता हूं। मुझे पता है कि एक बड़ी कार को चेक करने के बाद एक छोटी कार कैसा रिस्पॉन्स करती है, एक छोटी कार को चलाने के बाद एक बड़ी कार कैसा करती है। मैं आज 1.5 करोड़ की कार को ड्राइव कर रहा हूं, अगले दिन मैं 2 लाख की कार को ड्राइव कर रहा हूं, एक दिन मैं 40 लाख की एसयूवी को ड्राइव कर रहा हूं, अगले दिन एक छोटी हैचबैक को ड्राइव कर रहा हूं, और वो भी बहुत पुरानी है। तो फिर मेरे साथ क्या है कि मुझे इन चीजों की आदत है। लेकिन आम कंज्यूमर जो कि एक कार खरीद के लाता है, उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि वह इस चीज को किसी तरह एडजस्ट करे कि हाँ उसकी कार में कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपने बड़ी मेहनत की कमाई से अपनी कार खरीदी। लेकिन एक रीजनेबल टाइम जरूर दीजिए कार को समझने का। अधिकतर मैंने देखा है कि कार बाईं तरफ भाग रही है, या कार का टायर अलग सा बिहेव कर रहा है, या कार की लाइटें सही तरह से काम नहीं कर रही है, या एसी कूलिंग नहीं कर रहा है, या सीटों को एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं, या म्यूजिक सिस्टम में। ऐसी कई दिक्कतों को लेकर लोग सर्विस सेंटर जाते हैं जिनका एक्चुअल में कोई चीज खराब नहीं होती है। यानी आप ऐसी चीज को ठीक कराने जाते हैं जो खराब ही नहीं होती है, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि आपको उस कार की हैबिट नहीं पड़ी है। कुछ लोग क्लच ठीक कराने पहुंच जाते हैं, कहते हैं गियर बदलने में दिक्कत होती है। भाई नई कार पे आप ट्राई करेंगे तो डेफिनेटली पहली बार में पैर एडजस्ट होने में टाइम लगेगा। क्लच कभी आधा दबेगा, कभी पूरा दबेगा, कभी गियर पूरा लगेगा, कभी आधा लगेगा। रीजनेबल टाइम दीजिए अपनी कार को, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर कोई दिक्कत फिर भी आपको लगती है, पहली सर्विस में जा रहे हैं ना आप, बिल्कुल जाके उसे बताइए इस तरह की दिक्कत है, वो आपके साथ अच्छे से ट्रीट करेंगे। तो आप समझ गए ना
कि कार के ऊपर जबरदस्ती शक मत कीजिए। आपकी कार पुरानी कार के मुकाबले बेहतर है, लेकिन आपको उसकी आदत नहीं पड़ी है, इसलिए कई छोटी छोटी होती है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि कई बड़ी गलतियां या बड़ी मिस्टेक्स नहीं होती। ऐसी मिस्टेक्स को रिकॉग्नाइज कीजिए। कार स्टार्ट नहीं हो रही है, डेफिनेटली सर्विस सेंटर को बताइए। कार चलते चलते रुक रही है, बगैर गियर बदले, डेफिनेटली उसको बताइए। कई प्रॉब्लम्स ऐसी हैं जिन्हें बताना पड़ता है, लेकिन छोटी छोटी चीजों के लिए अननेसेसरी सर्विस सेंटर जाकर अपनी कार को ठीक करवाने की कोशिश मत कीजिए, ये कार को और बिगाड़ देती है। ठीक है, चलिए अब पॉइंट लेते हैं, अपना तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट जो कि हम सबकी लाइफ पर बड़ा असर डालता है। जी हाँ, यह है नई कार के बाद होने वाला जोश, उतावलापन, मॉडिफिकेशन का जुनून, एक्सेसरीज का जुनून। आज तो मैं अपनी कार में ये लगवा दूंगा, ये करवा दूंगा, वो करवा दूंगा। नई कार खरीदी, आपके पास पैसे हैं, मुझे पता है, अभी भी कैसे बचे हैं, कार खरीदने के बाद भी बचे हैं, लेकिन उनको संभाल के रखिए। आपने एक कार खरीदी है, लेकिन यह जरूरी बिल्कुल नहीं है कि आप तुरंत ही उसे एक्सेसरीज की दुकान बना दें। रीजन ध्यान से समझिए। अधिकतर कार गारंटी या वारंटी, जो भी उसको आप नाम दें, वारंटी कहलाती है। इसमें प्रॉब्लम क्या आती है कि सर्विस सेंटर्स जैसे ही नई कार उनके पास सर्विस के लिए आती है, वो तुरंत देखते हैं इसमें कुछ लगा तो नहीं है। अगर कुछ भी लगा होता है, तुरंत सबसे पहले आपको कहते हैं हम आपकी कार की सर्विस नहीं करेंगे, आपकी वारंटी वाइड, अब आपको वारंटी नहीं मिलेगी। आप डर जाते हैं। बस ऐसी धमकाने की आदतों से बचने का आसान तरीका यही है कि कार में कोई भी एडिशनल ऐसी एक्सेसरी मत लगवाइए जिससे कार की वारंटी को खतरा हो। अधिकतर लोग फटाक से जाके म्यूजिक सिस्टम लगवाते हैं, अभी कार को मंदिर नहीं ले जा पाते हैं, भगवान को दर्शन नहीं करा पाते हैं, परिवार के साथ वेकेशन पे नहीं जा पाते हैं, पहले वो एक्सेसरी की दुकान पे जाके फटाफट कार कटिंग कटाई और नया म्यूजिक सिस्टम ठोक दिया। प्लीज बचिए, अवॉइड कीजिए। इससे सिर्फ वारंटी ही वाइड नहीं होती है, एक्चुअल में हम ऐसी बहुत सारी एक्सेसरीज खरीद लेते हैं जिनकी कार में आगे फ्यूचर में बड़ी जरूरत नहीं होती है। बड़ी का मतलब बड़ी जरूरत नहीं होती है। छोटी मोटी काम की चीजों को भी हम जबरदस्ती थोक के भाव खरीद लाते हैं। मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट है, कार में सिर्फ मैट के अलावा कोई भी एक्सेसरीज मत परचेज कीजिए पहली सर्विस से पहले। जब पहली सर्विस हो जाए उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट चीज करवा सकते हैं, लेकिन कार की वायरिंग जहां अल्टर होती है, ऐसी चीजों को हमेशा सेकंड और थर्ड सर्विस के बाद ही कराइए, उससे पहले मत कराइए, ताकि आपकी वारंटी भी खराब ना हो और कार भी खराब ना हो। नॉर्मली मैंने देखा है म्यूजिक सिस्टम कार का जो ओरिजिनल लग के आता है वह बहुत बेहतर क्वालिटी का होता है, उस पर बहुत रिसर्च हो चुकी होती है। जबकि आफ्टर मार्केट चाहे आप कितनी भी बड़ी कंपनी का क्यों ना ले लें, उसके स्पीकर्स दूसरे सेटिंग के हिसाब से होते हैं, कोई ज्यादा पावर का, कोई कम पावर का, एम्पलीफायर अलग होता है, वूफर अलग होता है। इन सब की ट्यूनिंग एडजस्टमेंट में दिक्कत भी होती है और साथ में आगे हर साल आपको कुछ ना कुछ समस्या लगी रहती है। जबकि फैक्ट्री फिटेड म्यूजिक सिस्टम में ये समस्याएं नहीं आती हैं। कोई दूसरे का एग्जाम्पल लेने की जरूरत नहीं, मेरी कार का खुद का एग्जाम्पल है। मैंने जब से कार खरीदी है 1 दशक पूरा हो चुका है, अभी तक म्यूजिक सिस्टम में 1 रुपए की प्रॉब्लम नहीं आई, क्योंकि वो फैक्ट्री फिटेड है। मैंने जरा सा भी नहीं छेड़ा। उसके स्पीकर उस म्यूजिक सिस्टम के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है। अगर मैं बड़े लगवा लेता तो आज मैं भी परेशान होता। अगर मैं म्यूजिक के साथ साथ वूफर भी लगवा देता तो परेशान होता। मैक्सिमम कोशिश कीजिए एक्स्ट्रा पैसे अपनी कार पे मत लगाइए, यह आपके पैसे भी बचाएंगी और साथ में परेशानियों से भी आपको बचा के रखेंगी। कार मॉडिफिकेशन, कार अल्ट्रेशन, ये सब चीजों से पैसे बचाइए। मेरी सलाह मानिए, मैट सबसे पहले लगवाइए, उसके बाद जरूरत की चीज ऐसा हो। सीट कवर एक ऐसा सवाल है जिस पर सबकी उंगली उठती है। अधिकतर कारों में अब आज की तारीख में 6 एयरबैग्स आ रहे हैं और आने लग जाएंगे इन फ्यूचर में भी। उन कारों में सीट कवर लगाना गलत हो जाता है, क्योंकि सेंसर्स होते हैं, कभी कभी एयर बैग भी सीट के भीतर ही फिट होते हैं। तो प्लीज ऐसी कारों में सीट कवर्स ना लगाएं। मुझे अभी हाल में एक ऐसी कार में बैठने का मौका मिला जिन्होंने वर्ना, हुंडई की वर्ना पे टॉप एंड वेरिएंट परचेज किया था, उस पर सीट कवर लगवा दी, जबकि उनकी कार की फ्रंट सीटें वेंटिलेटेड है। अब वो लेदर के सीट कवर किस काम के? वेंटिलेटेड सीट का जो बेनिफिट है वो तो गया हाथ से। यानी उनसे बहुत बड़ी गलती हुई अपनी कार में सीट कवर लगवाकर। यही मेरा सबसे कहना है कि प्लीज सीट कवर तभी लगवाइए जब आपको उसकी जरूरत हो। नॉर्मली सीट इस हिसाब से डिजाइन है कि वह सबसे ज्यादा कंफर्ट आपको बगैर कवर चढ़े ही देती है। अगर आपने कवर चढ़ा लिया तो उनका कंफर्ट कम हो जाता है। छोटी सस्ती गाड़ियों में भी आप लगवा सकते हैं जिनमें एयरबैग्स नहीं होते हैं, या आप ऐसे बहुत गंदे एनवायरनमेंट में रहते हैं तो आप कपड़े की सीट कवर्स लगवा सकते हैं। अगर आप रास्तों में ऐसे गंदे एनवायरनमेंट रहते, बोलेरो खरीदी, उसमें कोई एयर बैग नहीं है, उसमें सीट कवर लगवा लिए, खराब रास्तों में चलना है, कोई बुराई नहीं है।
लेकिन कुछ कारों में सीट कवर अवॉइड कीजिए। जिन कारों में कम से कम 6 एयरबैग हो उनमें तो बिल्कुल मत लगवाइए। जी हाँ, ये तो थी कुछ बातें जो आप नई कार खरीदने के बाद ना करें, ताकि आपको कभी कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े या कोई वहम का सामना ना करना पड़े। कैसा लगा हमारा वीडियो? लाइक कीजिए अगर अच्छा लगा है, नहीं पसंद आया डिसलाइक कीजिए, बिल्कुल कोई बुरा नहीं लगता मुझे। हाँ, आपको ऐसा क्या लगता है कि ऐसी और कौन सी मिस्टेक्स हैं जो न्यू कार ऑनर्स या कार खरीदने के बाद लोग करते हैं? नीचे कमेंट में लिख के मुझे बताइए। मैं भी जानना चाहता हूं आपकी नजरों में लोग क्या गलतियां कर रहे हैं, ताकि मैं उसे अपने किसी और वीडियो में सबके सामने रख सकूं। आपके कमेंट का हमें हमेशा ही इंतजार रहता है और उन कमेंट्स का मैं हमेशा ही उतना ही सम्मान करता हूं जितना अपने दिए हुए कमेंट का करता हूं। हाँ, मैं अमित अपने प्रोग्राम में न्यूज, रिव्यूज, आपके क्वेश्चन आंसर और नई नई कारों के बारे में आपसे बात किया करता हूं। अगर आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो रेगुलर देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन का बटन ठीक नीचे है रेड कलर का, अभी दबा दें। और एज ए वीआईपी सब्सक्राइबर सबसे पहले हमारे वीडियो देखना चाहते हैं, लाइक करना चाहते हैं, कमेंट करना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए और नीचे नोटिफिकेशन के ऑप्शन में जाके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके निश्चिंत होइए। अब कोई वीडियो आपसे बच के जा नहीं सकता कार गुरु का। मुलाकात होगी अगले वीडियो में, देखते रहिए आस्क कार गुरु। वो वीडियो आने वाला जो है ना, वो इससे भी बेहतर हो सकता है, तो सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिए।